यार वो इतना अजीब इंसान है, बहुत अजीब, लेकिन बहुत। ड्यू क्या जी? मैं ना आपको अस्सलाम वालेकुम, माय नेम इज नासिर खान जान। आज मैं आप सॉरी यार वो सेहत पे सवार हुआ है यार, सोशल मीडिया तू न्यूज़ फीड पे जा यार, हर जगह वो तो खैर तूने जो बोलना था वो बोल, सॉरी यार। बस मैं यही कह रहा था कि ठीक है यार, अब ठीक है। नहीं हुआ के न्यू ईयर आ रहा है तो कोई ना कोई अब बिल्कुल ठीक है यार।